हाय गाइस, वापस आ गए एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं माइक्रोफोन साउंड टेस्ट जाब्रा एलीट 85H का। तो इसे हम अलग अलग सिनेरियोज में यूज़ करके देखेंगे कि इसके माइक्रोफोन की साउंड क्वालिटी कैसी है। फिर बात करेंगे कि आप इससे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए टेस्ट शुरू करते हैं। ओके, तो अभी हम माइक्रोफोन साउंड टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे 70 वाटर फाउंटेन है, बहुत सारा पानी का साउंड है। होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है और बैकग्राउंड का साउंड ज़्यादा ओवरपावरिंग नहीं है। ओके, तो अभी हम माइक्रोफोन साउंड टेस्ट कर रहे हैं ट्रैफिक में। तो यहाँ बहुत सारा ट्रैफिक जैम है, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, बहुत सारा शोर शराबा है। होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है और बैकग्राउंड का साउंड ज़्यादा ओवरपावरिंग नहीं है। तो अभी हम लोगों की आवाज़ का टेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ मैं मॉल में हूँ, फूड कोर्ट में। यहाँ बहुत सारा आवाज़ है, बहुत सारे लोग हैं। होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है और बैकग्राउंड का साउंड ज़्यादा ओवरपावरिंग नहीं है। ओके, तो आप लोगों ने वीडियो देख लिया। तो इसे किसी भी सिनेरियो में मैं यूज़ करता हूँ। ये बेसिकली एक एवरेज परफॉर्मर है। पानी की आवाज़ भी थोड़ी बहुत आ रही थी, ट्रैफिक भी आपको समझ में आ रहा था, लोगों की आवाज़ भी आपको सुनाई दे रही थी मॉल में, बट इतना ज़्यादा नहीं था। तो एवरेज परफॉर्मर है। इसमें बहुत सारे माइक वगैरह लगा के इन्होंने बहुत सारा सिस्टम किया है, पर वो किया है नेचुरल साउंडिंग आवाज़ के लिए। तो इसमें जब आप कॉल पे होंगे तो आपकी आवाज़ बहुत ही नेचुरल सुनाई देगी, रोबोटिक नहीं सुनाई देगी। कई हैवी नॉइस कैंसलिंग हेडफोन में प्रॉब्लम ये होता है कि नॉइस कैंसलेशन इतना ज़्यादा होता है कि आपकी आवाज़ बहुत ही रोबोटिक सुनाई देती है। यहाँ वो नहीं है, नेचुरल साउंडिंग है। तो उस वजह से आपको बैकग्राउंड का साउंड थोड़ा बहुत तो आएगा, वो आपको याद रखना है। और साउंड क्वालिटी वाइज अगर आप इसके सील देखें तो ये कान को बहुत ही अच्छे से सील करता है, बाहर की आवाज़ बहुत ही कम कर देता है। और उसके बाद फिर ये नॉइज़ कैंसलिंग थोड़ा बहुत, इसका नॉइज़ कैंसलिंग सोनी के हेडफोन्स के जैसा नहीं है, उससे तो कम ही है, पर डिसेंट है। तो इसमें बटन यहीं आपको मिल जाता है नॉइज़ कैंसलिंग ऑन ऑफ करने के लिए, कॉल आंसर करने के लिए यहीं है, वॉल्यूम भी यहीं है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो बहुत ही अच्छा हेडफोन है। अब माइक्रोफोन की आप आवाज़ सुन ही चुके हैं, आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। मेरे हिसाब से एवरेज है, अगर आपके लिए ये सही है आप इसको ले सकते हैं। इसका दाम थोड़ा सा महंगा है। इसमें अलग अलग सीरीज़ आते हैं। ये पहले जब निकला था तो 45,000 के आसपास था, अब अराउंड 30,000 के आसपास है। डिस्काउंट में तकरीबन आपको 24,000 के अंदर आपको शायद ये मिल भी जाएगा। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आप चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको सेम वीडियो इंग्लिश और मलयालम में देखना हो, मेरे पास 2 और चैनल है, उनका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। सो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।